वेलकम बैक टू माय चैनल क्यूट पेट्स किटन व्यूवर्स। तेज़ हवाओं के साथ बारिश का सिलसिला शुरू हो चुका है। बादलों की गरज और बिजली की चमक इंसानों पर ही नहीं बल्कि हमारी फीलाइन फ्रेंड्स पर भी खौफनाक तासुर छोड़ती है। हमारी कैट भी इंसानों की तरह बिजली के चमकने और बादलों की ज़ोरदार आवाज़ से डर जाती हैं और सहम कर कहीं दूर चली जाती हैं। बाज़ औक़ात ऐसी जगह छुप जाती हैं जहाँ से ढूंढना बहुत मुश्किल होता है, और अगर किटन है तो वो और ज़्यादा खौफज़दा हो जाएगा, बीमार हो जाएगा और बाज़ औक़ात उसकी डेथ भी हो सकती है। अगर आप भी अपनी कैट की बारिश में सेफ्टी चाहते हैं और इसके लिए परेशान हैं तो परेशान ना हो। आज की वीडियो में मैं आपको ऐसी टिप्स और ऐसी प्रिकॉशन बताऊंगी जिससे आप अपनी कैट को तूफ़ानी बारिशों से महफूज रख सकेंगे। व्यूअर्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हर आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। अगर आपके पास भी एक सेंसिटिव कैट है तो आपने अक्सर नोट किया होगा कि जैसे ही तेज़ हवा के साथ बारिश शुरू होती है और बादलों के गरजने की आवाज़ आती है, आपकी कैट खौफज़दा हो जाती है और छुपने के लिए कोई जगह तलाश करने लगती है और अक्सर औक़ात वो बेड के नीचे या सोफ़े के नीचे छुपने लगती है। और जब आप अपनी कैट को आवाज़ देते हैं तो आपकी कैट बहुत तेज़ और खौफनाक आवाज़ निकालने लगती है। याद रखें, आपकी कैट आपसे ज़्यादा तेज़ आवाज़ सुन सकती है। इसके देखने की, सुनने की और सूंघने की हिस्स बहुत ज़्यादा तेज़ होती है। वो नहीं जानती कि गरज और चमक बेज़रर होते हैं। अचानक धमाकेदार गरजदार आवाज़ सेंसिटिव कैट्स को चौंका देती हैं। फिर वो हर तेज़ और गरजदार आवाज़ पर चौंकने लगती हैं। याद रखें, मौसम में अचानक होने वाली तब्दीली जैसे बिजली की चमक और बादलों की गरज ही सिर्फ कैट को स्ट्रेस में नहीं डालती बल्कि ये आने वाले तूफान का अंदाज़ा दूसरे एनिमल की तरह बहुत पहले से लगा लेती हैं, जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा बेचैनी महसूस करती हैं। ये तब्दीलियाँ तूफान से पहले ही इनको महसूस होने लगती हैं और इनको हेडेक और आर्थराइटिस की प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। सेंसिटिव कैट खौफ और स्ट्रेस के आसार शो करने लगती हैं क्योंकि ये बहुत दूर से आने वाली बादलों की गरज की आवाज़ सुन सकती हैं जो आप और हम नहीं सुन सकते। कुछ कैट बिल्कुल नॉर्मली बिहेव करती हैं, चाहे बाहर तूफ़ानी बारिश हो, तेज़ हवाएं चल रही हों, ओले बरस रही हों, वो हमेशा पुरसकून रहती हैं जैसे कि ये एक नॉर्मल दिन हो। उनके लिए तेज़ हवाओं के साथ पत्तों का लहलहाना और ओलों का ज़मीन पर गिरना या तेज़ हवाओं का चलना लुत्फ़अंदोज़ होता है। वो बहुत ज़्यादा इंजॉय करती हैं और इन आवाज़ों का इन पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर दूसरी तरफ ये आवाज़ें और हवाएं हमारी सेंसिटिव कैट को स्ट्रेस में मुब्तला कर सकती हैं। याद रखें, कैट चेंजिंग को बिल्कुल पसंद नहीं करती, चाहे वो जगह की हो, ऑनर की हो, खाने की हो या फिर मौसम की तब्दीली हो। कोई भी नई चीज़ इन्हें खौफनाक लगती है जब तक कि वो इनसे पूरी तरह वाकिफ़ ना हो जाएं। एक अचानक तेज़ आवाज़ वाला तूफ़ान आपकी कैट के माहौल को बदल देता है, जिसमें आवाज़ें भी हैं, जिसमें उधर उधर चीज़ों की तब्दीली भी हो रही है और एक अजीब सी स्मेल जो पूरे माहौल में फैल जाती है। आपको ये स्मेल तूफ़ान के आने पर महसूस होती है, लेकिन हमारी कैट इससे बहुत पहले महसूस कर लेती हैं क्योंकि उनकी सूंघने की हिस्स हमसे बहुत ज़्यादा होती है और वो बेचैन हो जाती हैं। इस दौरान वो कुछ ऐसे साइन शो करेंगी जिससे आपको लगेगा कि आपकी कैट खौफज़दा है। बहुत ज़्यादा तेज़ तेज़ आवाज़ से बोलना शुरू कर देंगी, बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो जाती हैं, अपने ऑनर को बार बार मुखातिब करती हैं, अपनी टेल को पफ ऑफ कर लेती हैं, इधर उधर भागना दौड़ना शुरू कर देती हैं और इससे वो चीज़ों का नुकसान भी करती हैं। पेंटिंग करने लगती हैं, मुँह ज़बान से बाहर निकाल कर बहुत ज़्यादा हाँफना शुरू कर देती हैं। अपने आप को ऐसी जगह पर छुपाने की कोशिश करेंगी जहाँ डार्कनेस हो और जहाँ कोई मौजूद ना हो ताकि वो पुरसकून रहें। उनकी भूख ख़त्म हो जाती है और उनकी हार्ट रेट में भी इजाफा हो सकता है। हालात हादसा से बाखबर रहें ताकि मौसम में होने वाली तब्दीली का आपको पहले से अंदाज़ा हो और आप कुछ एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर लें और आने वाली परेशानियों से बच सकें। कैट एक सेंसिटिव एनिमल है, ज़रा सी तेज़ आवाज़ या ट्रैफिक के शोर से भी वो अक्सर स्ट्रेस में चली जाती हैं और जब बारिश का सिलसिला स्टार्ट होता है तो बादल के गरजने की तेज़ आवाज़ से और बिजली की चमक से ये डर जाती हैं और एंजाइटी का शिकार हो सकती हैं। अपनी कैट को इंडोर रखें क्योंकि अगर आपकी
कैट बाहर आना जाना करती है तो ये मौसम इसके लिए ज़्यादा ख़तरनाक हो सकता है। इस मौसम में कैट खौफ से बाज़ औक़ात सेफ जगह तलाश करने के लिए दूर चली जाती हैं, जहाँ इनको वापसी का रास्ता याद नहीं रहता। कैट को ऐसी जगह रखें जहाँ बारिश का शोर और बादल के गरजने की आवाज़ सुनाई ना दे। कैट को अगर आपने ऐसे कमरे में रखा है जहाँ खिड़की मौजूद है तो खिड़की को अच्छी तरह से बंद करके पर्दे या ब्लाइंड से ढाँप दें, ताकि बाहर का शोर या बिजली की चमक कैट को नज़र ना आ सके। या कैट को ऐसे रूम में रखें जहाँ विंडो मौजूद ही ना हो, ताकि वो बाहर का मंजर ना दे सके और इन्हें स्ट्रेस फ्री रख सके। आप अपने मोबाइल फ़ोन पर कोई ऐसा साउंड लगा दें जो कैट को रिलैक्स करे, या इन्हें कोई इनकी पसंद का गेम लगा दें जिससे वो इंजॉय करें। इस तरह से बाहर से आने वाली तेज़ आवाज़ें इन पर असर नहीं करेंगी। ऐसी कैट जो बारिश के शोर से डरती हों, उनके लिए ऐसी जगह या चीज़ों का इंतखाब करें जहां वो छुपकर बैठ सकें। वो ज़्यादातर किसी सामान या बेड के नीचे या कोच के नीचे छुपने की कोशिश करती हैं। जहां वो रहती हैं इसका दरवाज़ा खुला छोड़ दें ताकि ज़रूरत पड़ने पर वो वहीं चली जाएं। अगर आप इसके कमरे में कुछ ऐसी चीज़ें रख देंगे तो वो कहीं और जाने के बजाय इधर ही आना पसंद करेंगी। और याद रखें कि उसके कमरे में कुछ खाली कार्टन बॉक्स रख दें ताकि वो उसमें छुपकर आराम से बैठ जाए और आप भी जब उसको तलाश करें तो आपको मुश्किल ना हो। कैट को खेल में बिजी कर दें, ऐसे ही टॉयज दें जिससे इसका ध्यान बाहर के शोर से हट जाए। ये इनके दिमाग को एक्टिव भी रखता है और इनको महसूस होगा कि ये एक नॉर्मल बात है। इस तरह इनके खौफ को काफ़ी हद तक कम करता है। इनको फीदर, चेज और लेज़र लाइट वाले गेम से खिलाएं और इनको इनकी पसंद की ट्रीट भी दें। इस तरह वो काफ़ी रिलैक्स रहेंगी और इन्जॉय करेंगी। पसल टॉयज़ का इंतखाब भी आप कर सकते हैं, ये भी कैट के लिए बहुत बेहतरीन होते हैं। आपकी कैट को ये एक्टिव भी रखेंगे और स्ट्रेस फ्री भी रखेंगे। अगर आपके पास किटन मौजूद है तो इसको पहले ही से ट्रेनिंग देना शुरू कर दें। इसे अपने मोबाइल पर कभी कभार तेज़ आवाज़ लगा कर सुनाएं। जब वो डर के आपकी तरफ देखे तो उसे इसकी पसंद का ट्रीट दें। इस तरह वो इन आवाज़ों का आदी हो जाएगा और जब तेज़ बारिश या बादलों के गरजने की आवाज़ आएगी तो आपका किटन छोटी एज से डरेगा नहीं, बल्कि उसे लगेगा कि तेज़ आने वाली आवाज़ का मतलब है कि अब कोई ट्रीट मिलेगी। अगर आपके घर में एक से ज़्यादा कैट्स मौजूद हों और बारिश के मौसम में शोर की वजह से वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा होकर दूसरी कैट पर एग्रेसिव होती है, तो उस कैट को दूसरी कैट से सेपरेट रखें ताकि मज़ीद सूरत हाल ख़राब ना हो। अगर आपकी कैट बारिश के शोर से खौफज़दा होकर बेड के नीचे या कोच के नीचे छुप गई है तो इसे अपने हाथों की मदद से मत पकड़ें और इसे खींचकर बाहर भी ना निकालें, क्योंकि ऐसा करना इसे और ज़्यादा खौफज़दा कर सकता है। अपनी कैट के पास कुछ खाली कार्टन बॉक्स रख दें और इसमें साफ़ और नरम कपड़ा बिछा दें ताकि वो आराम से इसमें बैठ जाए, और खाने पीने के बाउल को उसके पास ही रख दें ताकि जब वो रिलैक्स हो जाए तो ख़ुद ही बाहर आ जाएँ। अगर आपकी कैट खौफज़दा होकर आपकी लैप में बैठ रही है तो उसे अपने पास ही बिठा लें और उसे बहुत ज़्यादा पेटिंग करें। इस तरह करने से भी कैट स्ट्रेस फ्री रहती है। जब आपकी कैट बेड के नीचे छुपी हुई हो तो उसके पास ही बैठ जाएं और उसका नाम लेकर बार बार उसको मुखातिब करें और प्यार से उसको पुकारें, तो इस तरह भी कैट का स्ट्रेस काफ़ी हद तक कम हो जाता है और ख़ुद ही वो बाहर आ जाती है। अगर काफ़ी टाइम गुजरने के बाद भी आपकी कैट बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में है, बहुत ज़्यादा छुप रही है, खाना पीना सही नहीं कर रही, पेंटिंग बहुत कर रही है, तो फ़ौरन किसी अच्छे वेट को दिखाएं। व्यूअर्स, अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, इससे मेरी हौसला अफजाई होती है। अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत सारी दुआओं के साथ अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा।